क्या तुम्हारा भी वीडियो बोरिंग लगता है देखने में, लेकिन मिसिंग फैक्टर क्या है आप लोग नहीं जानते। लेकिन एक चीज है कि आप लोग साउंड इफेक्ट अच्छा से नहीं लगाते हैं और इसलिए आप लोग का वीडियो इमेजिंग नहीं लगता। आप लोग साउंड इफेक्ट लगाइए और अच्छा सा एडिट करिए। हम आप लोग को 99 साउंड इफेक्ट देंगे, आप डाउनलोड करके अपना वीडियो में यूज कर सकते हैं।